Dear student, here we discuss the religious policy of Akbar. That policy, Sulh-e-Kul, the universal tolerance, absolute peace, he uses that word for their policies. Why he was using that policies? Kyun ye use kar raha tha is policies ko? Because he was much aware that the diversity of their empire. He knew that Tajik, Turk, Afghans, Muslims, Rajput, Deccanists, everyone lived in their empire. Even North they lived. They were appointed in their court. They were in the good positions. And for their satisfaction, he want to implement a common code of conduct. Ek saman civil sangita lagana chahta tha. That was the religious policies. ये नियम ये चीजें अकबर इसलिए लाना चाहता था क्योंकि अकबर के साम्राज्य में बहुत सारे लोग ऐसे थे जो नॉन मुस्लिम्स भी थे, जो मुस्लिम्स में भी कई सारे अदर सिक्स के थे, उनके अपने फेथ, उनके अपने बिलीव्स अलग अलग थे और समय समय पे वो रिवोल्ट कर सकते थे. इट मीन्स अकबर वॉज फोर साइडेड. ही फेल्ट दैट इफ वी विल सेटिस्फेक्ट देयर रिलीजियस फेथ and believes revolt kya honge ruk jayenge. It may be possible that revolt which happened during the Akbar reign it should stop. Ye ruk jane chahiye aisa Akbar vishwas karta tha. So that's why Akbar started their religious policies. Akbar ne apne religious policy ko start ki. Iski religious policy ko hi Sulh-e-Kul kaha gaya. Abul Fazl ne Akbar nama aur Akbari mein isko Sulh-e-Kul kaha. What is the meaning of Sulh-e-Kul? According to Abul Fazl, that Sulh-e-Kul, that is absolute peace, it means the cornerstone of the enlightened rule. Sulh-e-Kul as the cornerstone of the enlightenment rule. In Sulh-e-Kul, according to Sulh-e-Kul, religions and schools of thought had freedom to expansion, but no condition that they did not undermine the authority of the state or fight among themselves. If you remember my previous class, the Mauryan Empire, where I have already discussed about that the policy of the Akbar, sorry, policy of Ashoka's, the Dhamma Niti, Dhamma policy of Ashoka, Dhamma of Ashoka. Where I have discussed कि अकबर अशोक भी अपने समय में ऐसी पॉलिसीज इंप्लीमेंट करता है. अशोक कहता है कि किसी को भी अकारण किसी के धर्म की निंदा और अपने धर्म की अकारण बढ़ाई नहीं करनी चाहिए. ठीक ऐसे ही अकबर कह रहा है कि डोंट अंडरमाइन द स्टेट अथॉरिटी, यू आर फ्री टू एक्सपेंड देयर रिलीजन, टू एक्सपेंड देयर योर रिलीजियस फेथ, बट डोंट अंडरमाइन द स्टेट अथॉरिटी and don't fight among themselves. आपस में युद्ध भी मत करिए, स्टेट को अंडरमाइन भी मत करिए, फिर आप अपने धर्म को एक्सपेंड कर सकते हैं. ये बातें एक बार कहता है. दैट इज द यूनिफाइंग फोर्सेज, दैट इज द Sulh-e-Kul पॉलिसीज अकॉर्डिंग टू अकबर. अकबर इन चीजों को एक्सप्लेन करते हुए प्रॉपरली कहता है. लेकिन इस अवस्था तक आने तक अकबर को कुछ स्टेप्स चलने पड़ते हैं. एज यू नो दैट अकबर, एज यू नो that Akbar was enthroned in 1556 after the battle of Panipat second. After that battle he was supervised by his bodyguard 4 years, 1560, and then after 2 years he was highly influenced by Mahamanga, it means curtain administrations. He was not free, even he was emperor, he was appointed as emperor, but his age is little bit kam ayu ka tha. 12 varsh ki ayu mein gaddi pe baitha, 12th year ki age mein wo gaddi pe baitha tha. Age kam thi uski, isliye wo shuru mein 4 saalon tak apne bodyguard Bairam Khan ke sanrakshak mein shasan kiya. Phir 2 saalon tak parda pratha ke antargat wo apni masi, बिमाता जिसको कह सकते हैं, महामंगा के नेतृत्व में
शासन था, लेकिन जल्दी उसे लगा कि एक एब्सोल्यूट किंग के लिए दीज आर ऑल इंडियंस इज अगेंस्ट, सो ही डिसाइडेड टू फ्री, उससे वो स्वतंत्र होना चाहे और स्वतंत्र हुआ वो। 1562 तक आते आते उसकी आयु 18 साल हो चुकी थी। ही वॉज 18 ईयर ओल्ड, ही डिसाइडेड दैट एट एनी रेट एट एनी कास्ट क्या होना पड़ेगा, हमें इन चीजों को छोड़ना पड़ेगा, हमें इन सारी चीजें संरक्षकता के नाम पे, गार्जियनशिप के नाम पे जो चीजें उनके पावर को रेगुलेट कर रही थी उन्हें उसने हटा दिया। 1562 दैट वाज द एरा व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट इन द अकबर रेन, अकबर के शासनकाल के सबसे महत्वपूर्ण समय थी जब अकबर ने खुद स्वतंत्र नीतियों का पालन करना शुरू कर दिया। 1562 द डेट 1562 ऑन दैट डे एबोलिशन ऑफ स्लेवरी सिस्टम, ही स्टार्टेड टू रिफॉर्म देयर स्टेट। इन 1562 एबोलिशन ऑफ स्लेवरी सिस्टम लॉन्च। 1563 एबोलिशन ऑफ पिलग्रिमेज टैक्स विच वॉज इम्पोज ऑन द नॉन मुस्लिम्स स्पेशली हिंदू। 1564 ही एबोलिस्ड द जजिया टैक्स, दैट वॉज द रिलीजियस टैक्स, बट द इनिशियल टाइम दैट वॉज द प्रोटेक्शन टैक्स विच वी रीड इन द क्लास 1160 चैप्टर 4 सेंट्रल इस्लामिक लैंड। बट ग्रेजुअली वी हैव सीन द होल सिनेरियो दैट हैज चेंज, इट चेंज इट विच फॉर्म प्रोटेक्शन टैक्स टू रिलीजियस फॉर्म, धार्मिक कर के रूप में आ गया, धार्मिक कर के रूप में, प्रोटेक्शन सुरक्षा कर की जगह वो धार्मिक टैक्स के रूप में था, जिसको अकबर ने 1564 में समाप्त कर दिया। 1575 ही एस्टैब्लिश्ड इबादत खाना, दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट। 1575 ही एस्टैब्लिश्ड इबादत खाना एंड 1579 हैविंग सीन द कंडीशन ऑफ इबादत खाना ही इंटाइटल हिमसेल्फ एज अ मजहर नाम, उसने मजहर नामा जारी कर दिया, ही घोषणा कर दी, ही प्रोक्लेम द मजहर नामा, उसने मजहर नामा की घोषणा कर दी, और ये मजहर नामा उसको सभी धर्मों के ऊपर प्रधान न्यायाधीश के रूप में अपॉइंट करता था। इट मीन्स अकॉर्डिंग टू मजहर नामा ही वॉज द हाई अथॉरिटी टू गिव डिसीजन इन एनी फील्ड, चाहे वो धार्मिक हो चाहे वो प्रशासनिक हो। इम्परर हैव होल सोल अथॉरिटी इन एवरी फील्ड एक्सेप्ट रिलीजन, बट हियर मजहर नामा के बाद उसने ये अधिकार भी अपने हाथ में ले लिया। अब यू हैव टू लर्न अबाउट दैट द इम्पोर्टेंस ऑफ द इबादत खाना, इबादत खाना की स्थापना क्यों किया। हियर आई इन्फॉर्म यू दैट द मीनिंग ऑफ इबादत खाना, इबादत खाना मीन द प्रेयर हॉल, इट वॉज एस्टेब्लिश्ड बाई अकबर इन 1575। अकबर वॉज फुली लिटरेट बट ही वॉज टेकिंग मच इंटरेस्ट इन द रिलीजियस प्रीचेस, इस्लामिक स्कॉलर्स देवर कॉल्ड इन इबादत खाना एंड दे डिस्कस एंड डिबेट ऑन द रिलीजियस मैटर एंड इट वॉज हर्ड बाई अकबर डे बाई डे। बट इट इज वेरी स्ट्रेंज मैटर वेन अकबर फेस्ड दैट टू मौलानाज देवर फाइटिंग विथ ईच अदर ऑन द मैटर ऑफ रिलीजियस टॉपिक, अकबर डिसाइडेड दैट इट मे बी पॉसिबल, और कुछ तो है जो सही नहीं है, अगर सही होता तो दोनों एक ही बात कह के आपस में क्यों लड़ते, वाई दे फाइट, वाई दे क्वेरल विथ ईच अदर इफ द स्टेटमेंट विच दे पास इफ इट इज ट्रूथ, आई थिंक देर इज नो नीड फॉर एनी टाइप ऑफ क्वेरल। अकबर डिसाइडेड टू ओपन इबादत खाना फॉर ऑल रिलीजन्स। 1578 ही ओपन इट, इबादत खाना को उसने सबके लिए ओपन कर दिया, इबादत खाना सभी के लिए ओपन कर दी गई, सारे धर्म के विद्वानों के लिए ओपन कर दी गई, और यहां पे इबादत खाना में कई धर्मों के मानने वाले लोग आने लगे, लाइक रिलीजन हिंदू रिलीजन से देवी एंड पुरुषोत्तम
they were Hindu scholar. They were called, they were invited in Ibadat Khana by emperor. Next, Jain Hari Vijay Suri. And Jin Prabhasuri. Persia. Persian. It means Zoroastrian. Dasturji. Meherji. Rana and Christian Father Ekabiba and Father Anthony Manserat. फादर एंथनी मानसेरात. अकबर ने अपने इबादत खाना में और धर्मों के विद्वानों को निमंत्रण देना प्रारंभ कर दिया. द वेरियस रिलीजियस स्कॉलर्स दे वर इनवाइटेड बाय एम्परर इन देयर इबादत खाना. इन हिंदू रिलीजियंस कंटेम्पररी स्कॉलर देवी एंड पुरुषोत्तम दे वर इनवाइटेड बाय पर्सियन जोरोस्ट्रियन रिलीजन दस्तूरजी मेहरजी राणा. Jainism, Jin Prabhasuri and Hari Vijay Suri. Christian, Father Ekabiba and Father Anthony Manserat. They were invited in Ibadat Khana to discuss and debate on the religious topics with the Islamic ulemas and with each other also. And having heard, Akbar got in the many more knowledge, religious knowledge. Gradually, Akbar felt that the actual condition of religion. अकबर विश्वास करने लगा कि या तो सारे धर्म सच्चे हैं क्योंकि सभी गॉड को प्राप्त करने का मार्ग बताते हैं. इट मीन्स एवरी रिलीजन अकॉर्डिंग टू अकबर बिलीव दैट आइदर ऑल रिलीजन्स वर ट्रू बिकॉज दे प्रोवाइड अस पथ टू इंटरेक्ट विद गॉड आर एवरी रिलीजन्स दे वर टोटली रॉन्ग एंड गॉसिप. वाई? Because they are different paths, different views, different ideas which they conflict each other. Dono ke beech jo vridhabhas hai. Agar sare dharm sachche hain, to ye tarah tarah ke marg kyun bata rahe hain? And Akbar decided that we have to launch a new religion. New religious policy. The Tauhid-e-Ilahi. That is a very important thing. The Tauhid-e-Ilahi. Akbar ne 1582 mein ek naya धर्म तौहीद ए इलाही तौहीद ए इलाही जिसे दीन ए इलाही भी कहते हैं. कब? 1582 में उसने इम्प्लीमेंट किया. बट बिफोर 1582 ही वाज एंटाइटल हिमसेल्फ एज ए इंसान ए कामिल साहिब ए जमाना. उसने अपने को इस टाइटल से लिया. मजहरनामा उसने धारण किया. शेख मुबारक के द्वारा लिखा गया मजहरनामा, जिस मजहरनामा की वजह से अकबर को धार्मिक प्रधान की उपाधि मिल गई. अकबर ने अपने नाम का खुतबा पढ़ा और फिर धर्म के प्रधान के रूप में स्थापित हुआ. अब वो सभी धर्मों में अगर कोई कंफ्लिक्टेड मैटर्स आते थे तो फाइनल डिसीजन अकबर को लेने के लिए मजहरनामा ने उसको अपॉइंट कर दिया, अथॉरिटी दे दी. दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स. और ये जो सिस्टम चल रहे थे, इन सिस्टम से अकबर की जो पूरी व्यवस्था थी धीरे धीरे बदलने लगी. अकबर ये सोच रहा था, अकबर वाज डिसाइडेड व्हाट
अभी which policies we have to implement to United States, because there are the various revolt happened during that time. Akbar was much faced difficulties, बहुत सारी समस्याओं से अकबर घिरा हुआ था. अकबर ने इन चीजों को देखा, इन चीजों को समझने का प्रयास किया. During Akbar periods, अबुल फजल give a statement कि अबुल फजल कहता है कि जो बादशाहत है, बादशाहत सूर्य की किरण के समान है, जो प्रकाश काफी, जिसका प्रकाश समस्त ब्रह्मांड को प्रकाशित कर सकती है. इट मीन्स द किंगशिप इज अ लाइक रेज विच इनलाइटेंड द होल यूनिवर्स. ही ऑल्सो स्टेट अबाउट अकबर दैट कि अकबर एज ए किंग, अकबर एज एम्परर, दैट फायर, एयर, लैंड एंड ये जो चार चीजें हैं, चार तत्व हैं, फायर, एयर, वाटर एंड लैंड, दे वर इन द एम्परर. राजा के अंदर इन चीजों का समावेशन होता है. एक्सप्लेन दैट फोर एलिमेंट्स, वो चार चीजों को एक्सप्लेन करते हुए कहता है कि फायर राजा के योद्धा के गुण को रिफ्लेक्ट करता है, इसी तरीके से हवा उसके मूव, एक गति की स्थिति को बताता है, जल उसके अंदर सेक्रेटनेस, पवित्रता से और निर्मलता को एक्सप्रेस करता है, और लैंड जमीन को. इन सारी चीजों की व्याख्या अबुल फजल एक और तरीके से भी करता है. कहता है कि जो फायर है, फायर वाज कंपेयर्ड टू वॉरियर्स, एयर वाज कंपेयर्ड टू आर्टिसन एंड ट्रेडर्स, लैंड वाज कंपेयर्ड टू पीजेंट्स, एंड वाटर वाज कंपेयर्ड टू द स्कॉलर एंड इंटेलेक्चुअल पर्सन, एंड दीज एलिमेंट्स दैट वाज इन एम्परर अकॉर्डिंग टू अबुल फजल. वो कहते हैं कि चारों गुण अबुल फजल के अनुसार अकबर के अंदर समाहित है, और इस तरीके की रिलीजियस पॉलिसीज के बारे में बात करता है. अकबर के समय चार जेसुइट मिशन भी आए, तीन जेसुइट मिशन, टाइम टू टाइम जेसुइट मिशन. जेसुइट मिशन आए फर्स्ट 1500, आई थिंक 1582-81, किसके नेतृत्व में? फादर एंथनी मानसेरात, फादर एंथनी मानसेरात, इसके साथ फादर एंथनी मानसेरात के साथ दो लोग और आए, रुडोल्फ इकेविवा और एनरिक्वेज, दो लोग फादर एंथनी मानसेरात के साथ पहले जेसुइट मिशन में अकबर के कोर पे पहुंचे. नेक्स्ट 1590-91 सेकेंड जेसुइट मिशन हु रीच्ड इन अकबर कोर्ट ड्यूरिंग 1590-91 इन द लीडरशिप किसके? द क्रिस्टोफर डी बागा. क्रिस्टोफर डी बागा and third 1595 Jerome Xavier. Three Jesuit missions they were raised in Akbar courts, and Akbar permitted them to open church in Agra and Ajmer. दोनों को गिरजाघर खोलने की, लाहौर, सॉरी आगरा एंड लाहौर, अकबर परमिटेड टू ओपन देयर रिलीजियस सेंटर, चर्च को खोलने की उसने परमिशन दे दी. इस तरीके की जो रिलीजियस पॉलिसीज थे अकबर के, तौहीद इलाही या दीन इलाही चलाने के बाद उसने जिन चीजों को इम्प्लीमेंट करने का प्रयास किया, निश्चित रूप से अकबर के समय की वो एक महान उपलब्धि थी. बट बुलजले हेग एंड एडम स्मिथ
गिवन स्टेटमेंट अगेंस्ट तौहीद इलाही. ही टोल्ड दैट कि ये अकबर की मूर्खता का प्रतीक है. इट वॉज द सिंबल ऑफ द फुलिसनेस ऑफ अकबर. तौहीद इलाही वॉज द सिंबल ऑफ फुलिसनेस ऑफ अकबर अकॉर्डिंग टू वुलजले हेग अकॉर्डिंग टू एडम स्मिथ. स्मिथ नॉट एडम स्मिथ बिकॉज वेन वी इंक्लूड एडम यू विल बी कंफ्यूज. अकॉर्डिंग टू स्मिथ एंड अकॉर्डिंग टू वुलजले हेग द दीन इलाही वॉज द सिंबल ऑफ फुलिसनेस ऑफ अकबर. This statement passed by them. So, whatever, जो भी हो, but it is a clear information which we have कि अकबर की religious policies उसके states को unite करने के लिए एक महत्वपूर्ण रूप में हमारे सामने दिखती है. अगर अकबर ने इन चीजों को कहा, the Mughal emperors given grants to support the buildings and the maintenance of the place of worship, even when temples were destroyed during war, grants were later issued for their repair. As we know from the reign of Shah Jahan and Aurangzeb, however, during the reign of the latter, the jizya was reimposed on the non-Muslim subject. We have clear information, but during the Akbar reign, we have seen it was what? Prohibited. ये रोक दिया गया. मतलब स्ट्रिक्टली इसको जजिया को इम्प्लीमेंट करने से रोका गया. बट ड्यूरिंग शाहजहां एंड औरंगजेब वी हैव सीन दैट इज री इम्प्लीमेंटेड. इसको फिर से जारी कर दी गई. बट हियर मेन थिंग इज दैट कि द मुगल इंप्रेस गेव ग्रांट्स टू सपोर्ट द बिल्डिंग्स एंड मेंटेनेंस ऑफ द प्लेसेस ऑफ वर्शिप इवन वेन ही डिस्ट्रॉय इन वार. औरंगजेब ऑल्सो सेंक्शन द अमाउंट सेंक्शन द मनी to repair up that religious buildings in the southern part of India. Mahakal temple ko wo 12 man ghee ke diye jalane ke liye wo daan deta tha. But the character of Aurangzeb was very what contradictory. ye Aurangzeb ka jo charitra hai itihas mein wo kafi virodhabhasi liye hue hai jisme bhi kaam karna shesh hai. kuch itihaskar se secular mante hain, kuch itihaskar se extremist kehte hain, और कुछ इतिहासकार कहते हैं कि वो इन दोनों के बीच की कड़ी थी. उसने कुछ अच्छे काम भी किए, लेकिन वो एक्सट्रीमिस्ट होके बड़े हिंदू धर्म के लोगों को के कन्वर्जन में भी उसने महत्वपूर्ण रोल निभाया. वॉट एवर वी डोंट नो बिकॉज देयर एक्टिविटीज विच इज पॉइंटेड इन हिस्ट्री इट इज वेरी कॉम्प्लिकेटेड. ये बहुत विवादास्पद है, विरोधाभासी है. बट हियर वी आर डिस्कसिंग अबाउट द रिलीजियस पॉलिसी ऑफ द अकबर. अकबर की रिलीजियस पॉलिसी इन सबसे अलग थी. ही वॉज वेरी लिबरल फॉर देयर सिटीजन्स, फॉर देयर नॉन मुस्लिम सिटीजन्स, अपने नॉन मुस्लिम लोगों के लिए. एंड एवरी इम्प्रेस कोई भी शासक हो, सबने एक चीज पे विशेष ध्यान दिया, दैट इज जस्टिस, न्याय पे. एवरी वन फोकस ऑन दैट. इफ यू विल सी द इंडियन हिस्ट्री you can find everywhere the every emperor promote the justice. Even Sultanate we had Balban, Iltutmish, Altamas, and then after we have seen in ancient time Asokas, Chandragupta Mauryas, Samudraguptas and Chandragupta the Vikramadityas, and similarly we have seen in the Mughal also the Akbar, Jahangir, Aurangzeb. They were much aware that justice should be widespread on the equal basis. It kya ho, nyay sabhi ke liye saman ho. Justice should be equal for all. It is the theme, it is the view of whole Mughal emperors. Without any discrimination, we can say that everyone tried to implement it. Justice in their whole empire equally. Sabhi ke upar saman roop se ho nyay karne ke liye. अपनी शासन व्यवस्था में इंप्लीमेंट करने का प्रयास किया. इफ यू सी योर बुक पेज नंबर 235 वेयर द जहांगीर पिक्चर गिवन, जहांगीर द आर्टिस्ट, जहांगीर शूटिंग द फिगर ऑफ पॉवर्टी पेंटिंग बाय आर्टिस्ट अबुल हसन. दैट आर्टिस्ट हैज इन्वेलप दैट टारगेट
in a dark cloud to suggest that this is not a real person but a human form used to symbolize as the abstract quality, such as a mode of personification. In art, the literature is learned the allegory. The chain of justice is also shown in this picture. If you will see in this chain, how many the chain is connected from heaven to earth. In the chain, the 30 this chain was made of pure gold, 30 gauge in length and containing the 60 bells. What it proved? And other things also shown in this picture. If you will see the Shah Jahan, what the two angels, they were, you know, they were come from sky and in their hand a crown, इनके हाथ में एक राजमुकुट है जो जहांगीर को पहचाना जा रहा है, और जहांगीर के पैरों के नीचे शेर और बकरी दोनों पास पास बैठे हुए हैं. इट मीन्स वॉट इट प्रूव वॉट इट वॉन्ट टू से, क्या कहना चाह रहा है ये? कहता है कि ए नंबर ऑफ सिंबल्स वर क्रिएटेड ऑफ द विजुअल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द आइडिया ऑफ द जस्टिस विच केम टू स्टैंड फॉर द हाइएस्ट वर्चुअस ऑफ द मुगल मोनार्की. वन ऑफ द फेवरेट सिंबल्स यूज बाई आर्टिस्ट वॉज द मोटिफ ऑफ द लायन एंड द लैम्ब आर काउ वॉट दे पीसफुली नेस्लिंग नेक्स्ट टू ईच अदर. दिस वॉज मेंट टू सिग्निफाई अ रिलीम वर बोथ द स्ट्रांग एंड द वीक कुड एग्जिस्ट इन हार्मनी. कोर्ट सेंस फ्रॉम इलिस्टेट बादशाह नामा प्लेज सच मोटिव इन ए निके डायरेक्टली बिलो द इम्परर्स थ्रोन. हियर क्लियर इंस्ट्रक्शंस, क्लियर मैसेज गिवन बाय दिस पिक दैट देर वर नो डिस्क्रिमिनेशन ऑन द बेसिस ऑफ पावरफुल एंड वीकर. कोई भी वीकर सेक्शन का हो, कोई भी पावरफुल सेक्शन का हो, there would be no discriminations according to Mughal emperor. This pic shown clearly, ye paragraph, ye chitra, ye jo aap dekh rahe hain paintings, wo clearly explain kar rahe hain is cheez ko. Agar aap dekhe to poverty rupi ek mahadaitya ko teer se sazaan maar raha hai, usko dur karne ka prayat kar raha hai, aur fir samajik samrasta, सोशल पीस, एक कहेंगे कि शांति, यूनिवर्सल टॉलरेंस दे वांट टू एस्टेब्लिश इन देयर एम्पायर एंड जस्टिस इज वन ऑफ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स. अबुल फजल डिफाइंड द सॉवरेंटी एज ए सोशल कॉन्ट्रैक्ट. द इम्परर प्रोटेक्ट द फोर इसेंस ऑफ हिज सब्जेक्ट, नेमली लाइफ. Life, it means Jan. Life, it means Jan. According to Abul Fazl, the social contract, the emperor protect the four essence of his subject, what? Namely, life, Jan, first. Second, the property, Mal. Property, it means Mal. Honor, Namas. It means namas. Honor, it means namas. And faith, it means deen. These are four important elements
विच वॉज प्रोटेक्टेड बाई किंग अकॉर्डिंग टू अबुल फजल। अबुल फजल कहता है इन चार चीजों को राजा प्रोटेक्ट करता था। अबुल फजल ने जो सॉवरेंटी की एक सामाजिक कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी बताई, उसको डिफाइन किया, उसमें वो कहता है कि जो राजा है वो अपनी प्रजा के चार तत्वों की रक्षा करता है। ही प्रोटेक्टेड द फोर एलिमेंट्स दैट इज बेस ऑफ द सॉवरेंटी ऑफ द स्टेट। एंड अबुल फजल व्हाट एक्सप्लेन दैट फोर एलिमेंट्स, द फर्स्ट दैट इज लाइफ, सेकेंड द प्रॉपर्टी, थर्ड ऑनर एंड फोर्थ फेथ। लाइफ इट मीन्स जन, प्रॉपर्टी इट मीन्स माल, ऑनर इट मीन्स नमस, एंड फेथ इट मीन्स दीन। इन चार चीजों की व्याख्या करता है। वो कहता है एंड इन रिटर्न डिमांड्स द ऑबिडियंस एंड शेयर ऑफ द रिसोर्सेस, ओनली जस्ट सॉवरेंस वर थॉट टू बी एबल टू ऑनर द कॉन्ट्रैक्ट विथ पावर एंड डिवाइन गाइडेंस। कहता है ये तभी हो सकता है ये चीजें, इसके बदले में कहता है कि राजा इन चार चीजों को लोगों को देता है और इसके बदले लोग क्या करें, लोग राजा की आज्ञाओं का प्रॉपरली पालन करें, अपने जो रिसोर्स हैं, जो पब्लिक रिसोर्स हैं, उन पे राजा की हकदारी को सुनिश्चित करें। टैक्स लाइक सच टाइप ऑफ अदर डिफरेंसेस थिंग्स विच इज इंपॉर्टेंट फॉर द स्टेट, इन चार चीजों के बदले प्रजा उनको वो चीजें भी दे। इसके बदले वह आज्ञा पालन तथा संसाधनों के हिस्से की मांग करता है और केवल न्यायपूर्ण संप्रभुता, इट मीन्स केवल जो जस्टिफाई सॉवरेंटी की शक्ति ही, जिसमें डिवेनिटी का क्या हो उसमें इम्पोज हो, डिवेनिटी उसमें सम्मिलित हो, ये ही वो मार्गदर्शन है जो इस सोशल कॉन्ट्रैक्ट को सही तरीके से एक्सप्लेन करता है। न्याय की बात को सभी राजा, सभी किंग्स, कंटेम्पररी आर लेटर आर एंशियंट पीरियड आर मिडिल पीरियड आर मॉडर्न पीरियड, एवरीवन इक्वल सपोर्ट किसके लिए, न्याय के लिए, न्याय के लिए बातें करते हैं। वी हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दैट द पेंटिंग्स योर फिगर 9.7 वेयर जहांगीर क्या किया उसने, जहांगीर ने एक सोने की चेन लगवाई, वो चेन 30 गज की है, 60 बेल्स लगे हुए हैं, प्योर सोने की है, कोई भी व्यक्ति उसे हिला करके राजा से न्याय प्राप्त कर सकता था। ऐसी एक चेन अल्तमस ने अपने शासनकाल में लगवाई थी। इट मीन्स न्याय सभी के लिए इक्वल है। द मुगल एम्परर व्हाट दे एस्टेब्लिश सच टाइप ऑफ रूल इन देयर होल एम्पायर, उन्होंने अपने पूरे शासन में इस तरह की बात प्रूव की। तो दैट इज द यूनिफाइंग फोर्सेज एंड द सोशल जस्टिस एंड जस्टिस यू कैन इजली अंडरस्टैंड। आज के इस टॉपिक में हम लोगों ने सॉवरेंटी के बारे में पढ़ा, हम लोगों ने जस्ट सॉवरेंटी एज द सोशल कॉन्ट्रैक्ट इन किस चीजों को भी समझा, हमने रिलीजियस पॉलिसी ऑफ अकबर को समझा और जस्टिस विच वॉज इम्प्लीमेंटेड इन द होल मुगल एम्पायर बाई ऑल एम्परर्स, वी ऑल्सो डिस्कस अबाउट दैट पॉइंट। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे और नेक्स्ट पॉइंट पर बात करेंगे। गुड बाय एंड टेक केयर।